ચોકબજાર પોલીસ મતકની હદમાં વૃદ્ધ મહિલાને કાગળની ગઢ્ડી બતાવી સોનાના દાગીના ઉતરાવી જનાર તોડકીની મહિલા સહિત ત્રણને ચોકબજાર પોલીસે ઝડપી પાડ્યા બાદ મુખ્ય સૂત્રધારને પણ ઝડપી પાડ્યો છે સુરતમાં વધીરેલી થગાઈની ઘટનાઓ વચ્ચે સુરતના ચોકબજાર પોલીસ મથકની હદમાં બેડ રોડ બહુચર નગર ખાતે એક વૃદ્ધાને કાગળની ગ્ડી બતાવી તેઓ પાસેથી સોનાના દાગીના પડાવી લઈ તોડકી ભાગી છૂટી હતી જે તોડકીને ચોકબજાર પોલીસની ટીમે ભારે મહેનતે ઝડપી પાડી હતી तोड़की ने महिला सहित तरण ने चौक पुलिस पलटो करी झड़पी बाद आज तोड़की मुख्य सूत्रधार एवं मनोज विष्णु भाई बावरी ने अमदाबाद की झड़पी विस्तार में एक घटना 11 अगस्त की है जब एक महिला जो भाईचर नगर सोसाइटी की रहने वाली है वह किसी काम से बाहर निकली थी तो रास्ते में उनको एक अजान्य महिला और तीन अजान्य पुरुष मिलते हैं उनसे बातचीत करते हैं और उसी दौरान उनको अपनी बातों में फैसला उनसे विश्वासघात करके उनकी एक सोने की चेन और एक जो उनकी सोने की अंगूठी होती है वह उनसे ले जाते हैं इसमें चौरपा पुलिस स्टेशन ने अपने ह्यूमन रिसोर्सेज बात के आधार पर एक जो अजान्य महिला थी और जो दो पुरुष थे उनको पहले ही अरेस्ट कर लिया था उनका जो अरेस्ट था वो साबरकांठा से हुआ था और हाल ही में जो एक पेंडिंग अरेस्ट था मनुष्य का वो लेटेस्ट उन्होंने अहमदाबाद से लिया है और इसमें जो चौक पुलिस स्टेशन के जो कर्मचारी है उन्होंने बहुत ही अच्छा काम किया है उन्होंने साबरकाठा में जाकर वहां पर काफी दिन तक तपास की ह्यूमन रिसोर्सेज के जरिए उन्होंने अलग अलग देशों में वहां पर चाय के गलों पर काम किया पान के गंदों पर काम किया और बातियों के आधारों पर सारे अरेस्ट पूरे किए